हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको थोड़ी देर तक उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको करना है क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्टेटस बार हो ना, इसे आपको ओपन करना है। स्टेटस बार को, इसमें अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। इसे आपको ब्लूटूथ को एक बार चेक कर लेना है, इसे आपको बंद कर देना है। ठीक है। और दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू होगा ना, तो इससे भी आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो इसे भी आपको बंद रखना है। और आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है ना। तो दोस्तों, ये जो मैंने स्टेटस बार की 3 सेटिंग मैंने आपको बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो इन्हें आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी अदर समय इन्हें आपको जो है बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आ जाता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है फ़ोन में तो पता ही नहीं लगता कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का अगर सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करते हैं ना, तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी-मोटी कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको जो है ना यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि इस फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके उसे हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या दबाव, प्रेशर स्पीकर में नहीं लगाना है, नहीं तो इससे जो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है? देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो दोस्तों, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।